गाड़ी के इंजेक्टर बार बार चोक हो रहे थे भाई, एक दो बार नहीं, 5-7 बार। अब कस्टमर भी परेशान था, कहता है सर्विस तो करवाई थी, फिर भी प्रॉब्लम आ रही है। हमने जब चेक किया तो बाकी सारी चीजें बदल चुकी थी, बस एक चीज बची थी, फ्यूल पंप फिल्टर। सीधा शक वही गया क्योंकि अगर फ्यूल फिल्टर चोक है तो साफ साफ फ्यूल इंजेक्टर तक प्रेशर ही नहीं पहुंच। तो भाई छोटी सी बात है, हर सर्विस पर फ्यूल फिल्टर चेक करवाना मत भूलना, ताकि बार बार इंजेक्टर चोक ना हो। और ऐसी ही कार डायग्नोसिस वाली वीडियोस के लिए वर्ल्ड ऑफ सर्विस को फॉलो करना मत भूलो।